कुसुम और मेरी इस वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज की वीडियो में लेके आई हूँ आपके लिए। सर्दियाँ आ गई हैं और जो नई मदर हैं वो अपना ध्यान भी रखें और अपने बच्चे का भी ध्यान रखें। मेरा बेबी अभी 2.10 मंथ का है। बच्चों को ठंडों में जल्दी चांसेस रहता है ठंड लगने का, जिससे बच्चे बहुत जल्दी बीमार हो जाते हैं। और थोड़ा सा भी बाहर हवा में ले जाओ तो बच्चों की इम्यूनिटी इतनी तेज नहीं होती है। बहुत से ऐसे बच्चे होते हैं जिन्हें ठंडा लग जाता है। और आप तो सर्दियों के मौसम में बच्चों को कितना ही हम परहेज करें, कितना ही ठंड से बचाएं, बट कुछ टाइम बच्चों को ठंड लग ही जाती है। थोड़ा सर्दी जुकाम तो ये लगा रहता ही है। तो मैं एक होम रेमेडीज बता रही हूँ जिससे आपको डॉक्टर के पास नहीं जाना पड़ेगा। अगर ज़्यादा कफ हो गया है, बच्चे की छाती जम गई है, बहुत ही ज़्यादा परेशानी हो रही है उसे, तब तो आप डॉक्टर की सलाह लें। अपने बच्चों को अच्छे से कपड़े पहनाएं, वार्म पहनाएं, अच्छे तरीके से स्वेटर। ऐसा नहीं है कि खूब 10-12 कपड़े लाद दे रहे हैं आप, ऐसा नहीं है, बट आप गर्म कपड़े पहनाइए जो बच्चों को सूट करें। ज़्यादा कपड़ों से भी बच्चों को इचिंग हो सकती है, तो ऐसे कपड़े पहनाएं जो गर्म हो, ना ही कि ज़्यादा कपड़े पहनाएं। और जो मदर हैं जिनकी अभी डिलीवरी हुई है वो अपना जरूर ध्यान दें, अपने सर को कवर रखें, अपने सॉक्स पहने, प्रॉपर कपड़े पहने और प्रॉपर डाइट लें। क्योंकि ठंड में आप अगर बच्चे को फीड करा रहे हैं तो आपका ही ठंडा बच्चे को लगता है। और अगर आपके बच्चे को ज़्यादा सर्दी जुकाम हो रही है तो मैं एक रेमेडीज आपको बता रही हूँ जिसे आप घर में डेली यूज़ करें, जिससे आपके बच्चे का कोल्ड और कफ कम हो जाएगा और आपके बच्चे को काफ़ी टाइम तक आराम मिलेगा। तो अगर बच्चे की ज़्यादा खांसी बड़ी नहीं है तो आप इस होम रेमेडीज़ को यूज़ कर सकते हैं। अगर बच्चे को ज़्यादा ही कोल्ड कफ हो रहा है, बहुत ही ज़्यादा परेशान हो रहा है बच्चा, फीवर भी है, तो आप डॉक्टर को दिखाएं और रेमेडीज़ लें। तो चलिए फटाफट मैं आपको रेमेडीज़ बताती हूँ। ऑयल बनाने के लिए यहाँ पे मैं ले रही हूँ 5 से 6 कलियाँ लहसुन की, और 1 चम्मच मैंने यहाँ पे लिए मेथी दाना, और 1 चम्मच लिए मैंने अजवाइन। और यहाँ पे आप 1 कटोरी लगभग ऑयल ले लीजिए, उसे लोहे की कढ़ाई में या जो भी कढ़ाई आपके पास उसमें डाल लीजिए और अच्छे से गर्म कर लीजिए। इसे ज़्यादा तेज़ गर्म नहीं करना है, जैसे सब्जी में छौंका लगाते हैं उतना ही गर्म करना है। और इसमें हमने लहसुन की कलियाँ डाल देनी है, उसके बाद मेथी दाना और अजवाइन भी इसमें डाल देनी है। और जब तक हमारा लहसुन ब्राउन नहीं हो जाता हम इसे ऐसे पकने देंगे अच्छे से, और बीच बीच में हिलाते रहेंगे। ये बहुत ही अच्छा घरेलू नुस्खा है जो बच्चों को खांसी से और कफ से थोड़ा सा बचाता है। थोड़ा सा बच्चे आराम से सोते हैं रात को, नहीं तो बच्चों को अगर खांसी जुकाम हो रहा है तो पूरी रात बच्चे सो नहीं पाते हैं और रोते रहते हैं। तो इस ऑयल से उन्हें बहुत सी मदद मिलेगी। अब आप इसे चलाते रहिए, और जैसे ये थोड़ा सा डार्क ब्राउन हो जाए लहसुन तो आप इसे गैस बंद कर दीजिए और इसे ऐसे ही गैस में छोड़ दीजिए। तो चलिए यहाँ पे मैं गैस बंद कर देती हूँ। आप गैस बंद करने के बाद इसे ठंडा होने के लिए रख दीजिए, और ये ठंडा हो जाए तो इसे एक कटोरी या डिब्बे में आप निकाल लीजिए। जितना आपको यूज़ करना है उतना गर्म कीजिएगा और उसे कंटेनर में स्टोर करके रख दीजिए। और आपने इसे बच्चों के पैरों के तलवे में और पीठ में लगाना है। आप हाथों में भी लगा सकते हैं, और बच्चे को जब सुलाएं तभी लगाएं क्योंकि इससे ठंडा नहीं लगता है। ऑयल लगाने के बाद आप बच्चे को अच्छे से सुला दें, या सोए जब बच्चा सो रहा है तब ऑयल लगाएं, क्योंकि इससे हवा नहीं लगती है और कंबल ढकेंगे आप तो गर्म महसूस होगा। ये तो मेरी छोटी सी वीडियो जो मैंने आपको बताया कि सर्दियों में बच्चों का ध्यान कैसे रख सकते हैं। तो अगर आपको भी वीडियो ये पसंद आई है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सपोर्ट कीजिए मेरे चैनल को, एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं मेरी नेक्स्ट वीडियो में जो मैं आपके लिए और लेके आते रहूँगी बेबी केयर से रिलेटेड, प्रेगनेंसी से रिलेटेड। तो चलिए तब तक के लिए बाय बाय।